शीर्षक मौन, कुंज और ओश की कोमल बूंदे, एक रूहानी शाह, सूखी टहनियां और सुबह की पहली ओस। शायद तुम्हें याद हो उस पुराने और वीरान बाग की वो मध्यम और शांत सुबह, जब घने पेड़ों के झुरमुट के बीच अचानक ठहर सा गया था पूरा समा। तुम्हारी उंगलियों पर ठहरी वो सुबह की ठंडी ओस, और मेरे हाथ में सूखी हुई कोमल टहनी। जब हमारी खामोश नजरों ने बिना कुछ बोले ही पढ़ ली थी इस जीवन की अनक ही कहानी। तुमने हरी पत्तियों को हौले से सहलाते हुए कहा था, ये नमी कितनी ठंडी और पावन है ना। पर सच तो ये था कि मुझे उस शांत कुंज में सिर्फ तुम्हारा स्थिर साया ही मुकम्मल आसरा लगता था। वो शहतूत की शाखों से छनकर आती हुई सुनहरी धूप की वो कोमल कतर ने जैसे हमारी इस पहली प्राकृतिक मुलाकात के स्वागत में धराने बिछा दी हो अपनी पलकें। तुम्हारी हथेलियों पर ज़मीन तो बरेगी, मत्थम भाप जो धूप की रोशनी में चमक उठती थी। खुदा गवाह है, उसे देखकर मेरी जिंदगी की हर उलझी हुई राह पल भर में संवर जाती थी। ये जुड़ाव कोई इत्तेफाक नहीं, ये तो दो रूहों का एक मुकम्मल और पावन आशियाना है। और मुझे समय की इस विशाल हर अंतहीन उपवन के हर एक मोड़ पर सिर्फ तुम्हारी ही तलाश है। भागदून के घोंसले और सूखी पत्तियों की सरसराहट धीरे धीरे हमारी वो खामोश गुफ्तगू एक मुकम्मल हकीकत में ढलने लगी। तुम्हारी हंसी की खनक इस शांत उपवन के सूने और ठंडे कोनों पर संगीत बनकर चलने लगी। जब तुम चलते चलते अचानक रुक कर जमीन पर बिखरी सूखी पत्तियों को अपने पैरों से निहारती हो। सच कहूं तो तुम हवा की तरह बहते हुए वक्त की रफ्तार को एक पल में थाम देती हो। तुम्हारी आंखों का वो गहरा सन्नाटा जो बिना कुछ बोले ही सब कुछ कह जाता है, उसे महसूस करके तो दूर से आती तेज हवाओं का भारी शोर भी एक शांत सुकून बन जाता है। अब जब भी इन पुरानी शाखों के बीच पके हुए मीठे फलों की सौंधी खुशबू चलती है, मुझे तुम्हारी ही छुअन का एहसास होता है
जैसे तुम इस मिलन की भौतिक दूरी को मिटाकर हर घड़ी मेरे वजूद के बिल्कुल पास होती हो। लोग ढूंढते होंगे शांति की गलियां बड़े बड़े सरोवरों और पुरानी किताबों में जाकर, पर मेरी शांति तो बस मुकम्मल होती है तुम्हारी इन हसीन और निश्चल बाहों में आकर। तुम्हारी ये निश्चल सादगी ही तो मेरी इस सुनी दुनिया का सबसे कीमती सरमाया है। तभी तो मैंने अपनी जिंदगी के इस कोरे कागज पर सिर्फ तुम्हारा ही अक्स सजाया है। बांस की बंसी और कांच की चूड़ियों की गूंज, और फिर वो पेड़ों के पीछे छुपती हुई सांझ, जब पूरा नभमंडल तांबे के मटमैले रंग में रंग जाता है। तुम्हारा हाथ अपनी हथेली में पाकर मेरा वजूद एक असीम सुकून से भर जाता है। उस पुरानी लकड़ी की मड़ैया पर दिखती हुई चांदनी की वो सफेद और मखमली रंगत, जैसे हमारी इस पाक संगति पर पूरी कृति ने बिखेर दी हो अपनी सबसे खूबसूरत रहमत। तुम्हारी कलाई की वो हरी चूड़ियां जब बंसी की तान सुनते हुए आपस में हौले से टकराती है, ऐसा लगता है जैसे इस नीरव वन की गहराई से कोई प्राचीन और पवित्र लोक गीत गाते हैं। तुमने एक बार शर्मा कर अपनी आंखें झुकाते हुए मुझसे बहुत धीरे से कहा था, ये सफर चाहे कितना भी एकांत और कठिन में, मुझे हमेशा तुम्हारी परछाई बन पड़े। शीर्षक मौन, उंज और ओस की कोमल बूंदें। भाग, सूखी टहनियां और सुबह की पहली ओस। शायद तुम्हें याद हो उस पुराने और वीरान बाग की वो मध्यम और शांत सुबह, जब घने पेड़ों के झुरमुट के बीच अचानक ठहर सा गया था पूरा समा। तुम्हारी उंगलियों पर ठहरी वो सुबह की ठंडी ओस और मेरे हाथ में सूखी हुई कोमल टहनी, जब हमारी खामोश नजरों ने बिना कुछ बोले ही पढ़ ली थी इस जीवन की अनकही कहानी। तुमने हरी पत्तियों को हौले से सहलाते हुए कहा था, ये नमी कितनी ठंडी और पावन है ना। पर सच तो ये था कि मुझे उस शांत कुंज में सिर्फ तुम्हारा स्थिर साया ही मुकम्मल आसरा लगता था। वो शहतूत की शाखों से छनकर आती हुई सुनहरी धूप की वो कोमल कतर ने जैसे हमारी इस पहली प्राकृतिक मुलाकात के स्वागत में धरा ने बिछा दी हो अपनी पलकें। तुम्हारी हथेलियों पर जमी वो कोहरे की मध्यम भाप जो धूप की रोशनी में चमक उठती थी। खुदा गवाह है, उसे देखकर मेरी जिंदगी की हर उलझी हुई राह पल भर में संवर जाती थी। ये जुड़ाव कोई इत्तेफाक नहीं, ये तो दो रूहों का एक मुकम्मल और पावन आशियाना है। और मुझे समय के इस विशाल
और अंतहीन उपवन के हर एक मोड़ पर सिर्फ तुम्हारी ही तलाश है। परिंदों के घोंसले और सूखी पत्तियों की सरसराहट, धीरे धीरे हमारी वो खामोश गुफ्तगू एक मुकम्मल हकीकत में ढलने लगी। तुम्हारी हंसी की खनक इस शांत उपवन के सूने और ठंडे कोनों पर संगीत बनकर चलने लगी। जब तुम चलते चलते अचानक रुककर जमीन पर बिखरी सूखी पत्तियों को अपने पैरों से निहारती हो, सच कहूं तो तुम हवा की तरह बहते हुए वक्त की रफ्तार को एक पल में थाम देती हो। तुम्हारी आंखों का वो गहरा सन्नाटा जो बिना कुछ बोले ही सब कुछ कह जाता है, उसे महसूस करके तो दूर से आती तेज हवाओं का भारी शोर भी एक शांत सुकून बन जाता है। अब जब भी इन पुरानी शाखों के बीच पके हुए मेघे फलों की सौंधी खुशबू चलती है, मुझे तुम्हारी ही छुअन का एहसास होता है। जैसे तुम इस मिलन की भौतिक दूरी को मिटाकर हर घड़ी मेरे वजूद के बिल्कुल पास होती हो। लोग ढूंढते होंगे शांति की गलियां बयागर सरोवरों और पुरानी किताबों में जाकर, पर मेरी शांति तो बस मुकम्मल होती है तुम्हारी इन हंसी और निश्चल बाहों में आकर। तुम्हारी ये निश्चल सादगी ही तो मेरी इस सूनी दुनिया का सबसे कीमती सरमाया है। तभी तो मैंने अपनी जिंदगी के इस कोरे कागज पर सिर्फ तुम्हारा ही अक्स सजाया। बांसी बंसी और कांच की चूड़ियों की गूंज, और फिर वो पेड़ों के पीछे छुपती हुई सांझ। जब पूरा नभमंडल तांबे के मटमैले रंग में रंग जाता है, तुम्हारा हाथ अपनी हथेली में पाकर मेरा वजूद एक असीम सुकून से भर जाता है। उस पुरानी लकड़ी की मड़ैया पर दिखती हुई चांदनी की वो सफेद और मखमली रंगत, जैसे हमारी इस पाक संगति पर पूरी प्रकृति ने बिखेर दी हो अपनी सबसे खूबसूरत रहमत। तुम्हारी कलाई की वो हरी चूड़ियां जब बंसी की तान सुनते हुए आपस में हौले से टकराती है। ऐसा लगता है जैसे इस नीरव वन की गहराई से कोई प्राचीन और पवित्र लोकगीत गाते हैं। तुमने एक बार शर्मा कर अपनी आंखें झुकाते हुए मुझसे बहुत धीरे से कहा था, ये सफर चाहे कितना भी एकांत और कठिन हो, मुझे हमेशा तुम्हारी परछाई बनकर रहना था। मैंने भी मुस्कुराकर तुम्हारी उस कोमल और निश्चल हथेली को थोड़ा और भींच लिया और अपनी तकदीर की सूखी जमीन पर तुम्हारे इस अटूट विश्वास का अमृत सींच लिया। अब कोई वृक्ष
अजनबी नहीं लगता और पूरी शाख पराई नहीं लगती। जब से तुम्हारा साया मिला है इन हजारों पेड़ों के बीच की कहीं कोई तन्हाई नहीं लगती। भरैया को वो छोटे से वाला जहाँ तुम्हें अपने हाथों से बतौरे बोए कुछ सुनो बसो फूल रखे हैं। वो डायरी जिसमें तुमने हमारे दिशेहानी पर दिनों के सफर की कुछ ही बाकी बिछी है। वो सब अब इस VR की अद्भुत मुकम्मल पर दुनिया का सबसे खूबसूरत घर बनाते। और मुझे हर पल तुम्हारी के हुई हुस्न शीर्षक मौन, कुंज और ओश की कोमल बूंदे, एक रूहानी शाख, सूखी टहनियां और सुबह की पहली ओस। शायद तुम्हें याद हो उस पुराने और वीरान बाग की वो मध्यम और शांत सुबह, जब घने पेड़ों के झुरमुट के बीच अचानक ठहर सा गया था पूरा समा। तुम्हारी उंगलियों पर ठहरी वो सुबह की ठंडी ओस और मेरे हाथ में सूखी हुई कोमल टहनी। जब हमारी खामोश नजरों ने बिना कुछ बोले ही पढ़ ली थी इस जीवन की अनक ही कहानी। तुमने हरी पत्तियों को हौले से सहलाते हुए कहा था ये नमी कितनी ठंडी और पावन है ना। पर सच तो ये था कि मुझे उस शांत कुंज में सिर्फ तुम्हारा स्थिर साया ही मुकम्मल आसरा लगता था। वो शहतूत की शाखों से छनकर आती हुई सुनहरी धूप की वो कोमल कतरने जैसे हमारी इस पहली प्राकृतिक मुलाकात के स्वागत में धरा ने बिछा दी हो अपनी पलकें। तुम्हारी हथेलियों पर जमीन तो बरेगी मत्थम भाप जो धूप की रोशनी में चमक उठती थी। खुदा गवाह है उसे देखकर मेरी जिंदगी की हर उलझी हुई राह पल भर में संवर जाती थी। ये जुड़ाव कोई इत्तेफाक नहीं, ये तो दो रूहों का एक मुकम्मल और पावन आशियाना है। और मुझे समय के इस विशाल हर अंतहीन उपवन के हर एक मोड़ पर सिर्फ तुम्हारी ही तलाश है। भागदून के घोंसले और सूखी पत्तियों की सरसराहट धीरे धीरे हमारी वो खामोश गुफ्तगू एक मुकम्मल हकीकत में ढलने लगी। तुम्हारी हंसी की खनक इस शांत उपवन के सूने और ठंडे कोनों पर संगीत बनकर चलने लगी। जब तुम चलते चलते अचानक रुक कर जमीन पर बिखरी सूखी तटियों को अपने पैरों से निहारती हो
तुम्हारी आंखों का वो गहरा सन्नाटा, जो बिना कुछ बोले ही सब कुछ कह जाता है। उसे महसूस करके तो दूर से आती तेज हवाओं का भारी शोर भी एक शांत सुकून बन जाता है। अब जब भी इन पुरानी शाखों के बीच पके हुए मीठे फलों की सौंधी खुशबू चलती है, मुझे तुम्हारी ही छुअन का एहसास होता है। जैसे तुम इस मिलन की भौतिक दूरी को मिटाकर हर घड़ी मेरे वजूद के बिल्कुल पास होती हो। लोग ढूंढते होंगे शांति की गलियां बड़े बड़े सरोवरों और पुरानी किताबों में जाकर, पर मेरी शांति तो बस मुकम्मल होती है तुम्हारी इन हसीन और निश्चल बाहों में आकर। तुम्हारी ये निश्चल सादगी ही तो मेरी इस सुनी दुनिया का सबसे कीमती सरमाया है। तभी तो मैंने अपनी जिंदगी के इस कोरे कागज पर सिर्फ तुम्हारा ही अक्स सजाया है। हाँ, भारती बांस की बंसी और कांच की चूड़ियों की गूंज, और फिर वो पेड़ों के पीछे छुपती हुई सांझ, जब पूरा नभमंडल तांबे के मटमैले रंग में रंग जाता है। तुम्हारा हाथ अपनी हथेली में पाकर मेरा वजूद एक असीम सुकून से भर जाता है। उस पुरानी लकड़ी की मड़ैया पर दिखती हुई चांदनी की वो सफेद और मखमली रंगत, जैसे हमारी इस पाक संगति पर पूरी कृति ने बिखेर दी हो अपनी सबसे खूबसूरत रहमत। तुम्हारी कलाई की वो हरी चूड़ियां जब बंसी की तान सुनते हुए आपस में हौले से टकराती है, ऐसा लगता है जैसे इस नीरव वन की गहराई से कोई प्राचीन और पवित्र लोक गीत गाते हैं। तुमने एक बार शर्मा कर अपनी आंखें झुकाते हुए मुझसे बहुत धीरे से कहा था, ये सफर चाहे कितना भी एकांत और कठिन